गज़ल 58। इस गज़ल में रूह की तशबीह मोती से की गई है जो जिस्म रूपी सीपी में छिपा है। जब तक इश्क के दरिया में गोता ना लगाएं, यह जाहिर नहीं होता। ख्वाजा साहिब कहते हैं कि अगर मेरे वजूद के टुकड़े टुकड़े भी कर दें तो मेरी हस्ती को कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि उसकी बुनियाद तो मोहब्बत है। जब खुदा ने मुझसे विसाल का इकरार किया है तो मुझे किस बात का डर है। खुदा के आशिक खुदा से सिर्फ उसका विसाल मांगते हैं। आखिर में आप कहते हैं कि इश्क का यह राज गजल में बयान नहीं हो सकता। समंदरे बका की गहराई में मैं मोती की तरह था छुपा, इश्क ने गोता लगाकर मुझको जाहिर कर दिया। सीप में कब तक छुपूं, मोती दरियाए इश्क का हूं, खुदा का आईना हूं, क्यों रहूं अंदर छुपा। सीप से बाहर निकलकर ताज की जीनत बना, रोशनी पाते हैं मुझसे चांद और सूरज बेगुमा। चांद हूं पर रुए यार का हूं गुलाम, शाह हूं पर हूं फकीर इश्क की गली का। गर दस्ते मौत टुकड़े टुकड़े कर दे इस वजूदे महल के, असल बुनियादे मोहब्बत को खलल पहुंचे कहां। दिल मेरा लेकर कहा दूंगा एवज में वस्ल मैं, जब दिल खरीदा है तो सिला क्यों ना देता जाने जहां। अहले दिल हूं मौत कर सकती नहीं मुझको फना, वस्ल का पैगाम मिले जब क्यों हो मुझको खौफे जां। अपनी ही मर्जी मुताबिक मांगते हैं सब मुराद, जाहिद चाहे अमल नेक दीदार चाहे आशिका। अर्श कुर्सी से नहीं जब हल हुआ यह राज़े इश्क, ए मोइन फिर एक गज़ल में किस तरह हो यह बयां। गज़ल 60। इस गज़ल में खुदा के नूर का, उसके जलवे का जिक्र किया गया है। दरअसल रूह वह आईना है जिसमें खुदा का अक्स दिखाई देता है। जब यार के नूरानी चेहरे का दीदार होता है तो अक्ल की आंख चुंधिया जाती है, होश काबू में रखना मुश्किल हो जाता है। विसाल की उम्मीद में जुदाई के दर्द को सहते हुए आशिक का अपना वजूद खत्म हो जाता है, सिर्फ खुदा ही रह जाता है। आईनाए रूह में खुदा का अक्स देखा, आफताब की तरह उसे पानी में उतरते देखा। अक्ल की आंख हुई चकाचौंध जब यार का नूरानी चेहरा देखा, बावजूद इसके कि 100 बार उसे ख्यालों के पर्दे पर देखा। आईनाए जां पे हुआ जाहिर वो नूर ऐसा, रूबरू था वो खुदा, फिर भी मैंने वो मिसाली देखा। होश गर गुम हो मेरे तो जानो मुझे मजबूर, कि अजब आईने में मैंने हुस्ने जमाली देखा। मस्त आशिक हूं मैं, अजल से ही मस्ती में आया हूं यहां, कायम रखना होश को काम यह मुश्किल देखा। मिट गई हस्ती मेरी, रह गई हस्ती खुदा की, उम्मीदे वस्ल में दर्दे हिज्र को सहते देखा। महफिले वहदत मुझे छोटी से छोटी नजर आई, मगर राह की तंगी से जो गुजरा तो ना पूछो क्या क्या देखा। तेरे दीदार के बियाबान में फरिश्तों का वजूद, बिन परों के छोटे मच्छरों सा देखा। अजल से नूर के पीछे मोइन जर्रे सा चलता गया, इसका चढ़ना उतरना घटना बढ़ना कुछ न देखा। गज़ल 61। खुदा इंसान की हौसला अफजाई करते हुए कहता है कि मैं तेरा वफादार यार हूं, तू मेरी ओर ध्यान तो दे।
अपने गुनाहों की फिक्र ना कर, तेरे बीमार दिल का हकीम मैं ही हूं। मैं कहीं इबादत खाने में नहीं छिपा, मेरा जलवा हर जगह जाहिर है। साकी भी मैं हूं, मैं की मस्ती भी मैं हूं, तेरी तन्हाई में हमराज भी मैं हूं। मेरी ओर कदम तो बढ़ा, तेरा यार वफादार हूं मैं। जो भी तेरे पास है ला, सबका खरीदार हूं मैं। दिल तेरा गर ठान ले, देखने को तमाशा मेरा, तो आ मेरी तरफ कि बरसरे बाजार हूं मैं। गुनाहों के गम से गर तू रहता है उदास, आ इधर कि तबीब हूं दिले बीमार का मैं। सज्जादों की तरह तन्हाई में नहीं मेरा मुकाम, साकी हूं मैं खाने का, मुतरबा भी मैं हूं, खुमार भी मैं। इबादत गाहों में तू करता है मेरी तलाश, इन पर्दों से निकल आसरे बाजार हूं मैं। ताज शाही की हवस हो तुझे, या चाहा खिरकाए फकीरों की, बांध ले सर कि तेरा खिरका और दस्तार हूं मैं। बेदिली भूल जा, अपनी गरीबी पे नारो, ए दिलबर हर जगह तेरे लिए दिलदार हूं मैं। राजे दिल ना कहना किसी से तू हरगिज, रूह की तन्हाई में तेरे राज का राजदार हूं मैं। दायरे में नुक्ते की तरह तू कब तक काटेगा चक्कर, बैठ मरकज पर तेरे गिर्द परकार हूं मैं। मोती की खान की तरह है तेरी खाके हस्ती, हकीकत के समंदर की तह में मोती नायाब हूं मैं। आतिशे इश्क ने लकड़ी सा जलाया है मोइन, बन के चिंगारी कहता हूं कि अब आग हूं मैं। गजल 62। आशिक खुदा से दीदार की तलब रखते हुए कहता है कि मेरी रूह जिस्म की कैद से आजाद होकर वापस शाही महल की ओर उड़ान भरना चाहती है। शराब की मस्ती में आशिक वाइज से भी कह उठता है कि तू मुझे जन्नत की ओर न बुला, तुझे इल्म ही नहीं कि मैं कहां जा रहा हूं। अपने खिज्र से भी कहता है कि मैं अपनी हस्ती को खत्म करके इश्क के समंदर में गर्क हो चुका हूं। खुदा का नूर जाहिर होने पर अब मेरा दिल पाक हो चुका है। चेहरा दिखा कि सूली पर अब चढ़ गया हूं मैं, मेरी मस्ती बढ़ा कि हुस्न का दीवाना हुआ हूं मैं। पाक बुलंदियों के परवाज से महरूम हुआ हूं मैं, कि जिस्म में जब से रूह को बांधे हुए हूं मैं। आशियाना शहबाज का था कभी बुलंदियों पर, खाके जिस्म की वजह से दलदल में फंसा हूं मैं। ए वाइज, यार के कूचे से जन्नत में ना बुला, जरा देख तू कहां से कहां जा रहा हूं मैं की मस्ती से मतवाला हूं ना आज से मैं, बेखुद और मस्त रोजे अजल से ही हूं मैं। देखा है मैंने बुत में भी बुतगर के हुस्न को, वहदत असल है यही, इसी को पूजता हूं मैं गर्क हो चुका हूं मोहब्बत के समंदर में। ए खिज्र, अपनी हस्ती की कश्ती को फना कर चुका हूं मैं। नूरे तजल्ली से हो चुका है दिल जर्रा जर्रा, दिल की दुनिया को फिर भी दुरुस्त पा रहा हूं मैं। जब हुआ जाहिर साकिए बाकी का नूर, अब जामे दिल को जंग से साफ पा रहा हूं मैं। छोड़ दूं आस दुनिया की, ताकि आस्तीन झाड़ कर रुखसत हो जाऊं, अपने अश्कों से तो पहले ही दुनिया से हाथ धो चुका हूं मैं। ऐश परस्ती हुई रुखसत अब मोइन के दिल से, जब से सीने में गम को बिठाए हुए हूं मैं।
गजल 63। दिलबर के दीदार का आशिक ना तो दुनियावी दौलत की तमन्ना करता है और ना ही दुनिया की दोस्ती चाहता है। उसे सिवाय यार के ना तो इस जहान की ऐशपरस्ती चाहिए और ना जन्नत का गुलजार। उसके दिल में सिर्फ माशूक की जुदाई की कसक और चुभन है। वह तो बस महबूब की ख्वाहिश ही दिल में रखता है। जब यार तू मेरा है, मैं कोई गैर ना चाहूं। गैर जो दिल मेरा ले ले, ऐसा कोई दिलदार ना चाहूं। तेरी मोहब्बत की कसक का कांटा है जो मेरे दिल में, उसकी ही चुभन चाहूं, मैं गुलजार ना चाहूं। गर जलवा दिखा दे, छोड़ दूं दौलत दो जहां की। दीदार का आशिक हूं, दिनार ना चाहूं। राज तेरे किसी गैर पे क्यों खोलूं? तू जो जाने मैं जानूं, इजहार ना चाहूं। गैरों का मेरे दिल में मुश्किल है गुजर होना। एक तेरे सिवा मैं कोई यार ना चाहूं। खून पीता हूं हाथों से तेरे, मगर खुश हूं। तेरे लिए ए दिलबर, मैं कोई आजार ना चाहूं। मैं नहीं पीता कि तू है मेरा साकी, मगर जिस्म की एक रग भी मैं होश में ना चाहूं। आशिक तेरा गैरों से कैसे यारी कर सकता है? मैं तो कौसरे जन्नत का गुलजार भी ना चाहूं। गाफिल तलब रखे दुनिया की, आकिल चाहे आकबत। मैं आशिक बेदिल हूं, सिवाय यार के कुछ और न चाहूं। हस्ती को छोड़ अपनी, छोड़ मोइन ये रुतबे, जिसमें न समाए सर वो दस्तार न चाहूं। गजल 64। आशिक अपने दिल की बेसब्री और बेताबी का इजहार करते हुए खुदा को अपना जलवा दिखाने के लिए कहता है। मूसा की तरह इसका हश्र क्या होगा, इसकी उसे फिक्र नहीं। यार के दीदार के लिए दर बदर भटकने के बाद खुदा का नूर उसके दिल पर लहराने लगा है। इश्क का नूर इस कदर चमक रहा है कि दिल रोशन है और उस पर रब्बी राज जाहिर हो गया है। इश्क का नूर चमका मेरे दिल पर, दिल रोशन हो गया। नूरे दिल से मेरा जाहिरो बातिन रोशन हो गया। जिस्मो जां पर आग सा वो नूरे रब जाहिर हुआ। तूरे दिल की तरह सब राजे दिल कहने लगा। नूरे हुस्न यार का जब चमका आसमां की बुलंदी पर, मेरे दिल के जर्रे जर्रे पे नूर वहदत का छा गया। दिल हुआ बेताब मेरा, ढूंढता था यार को। मूसा की तरह रब्बी अरीनी ये दिल कहने लगा। लंतरानी के सबब मूसा को जख्म खाना पड़ा। बेधड़क दिल ने मेरे भी वही आवाज लगा दी, है इसे मरहबा। उसके दर पर जो गया, जिगर उसका छलनी हुआ। दिल ढूंढे वो मेरी तरह, उसकी तरफ जो भी बढ़ा। उस चांद से मुखड़े के लिए दिल यह दर बदर फिरे, कि जुल्फ की जंजीर में गिरफ्तार दिल उसने किया। सुबह हुई तो नूरे तजल्ली दिल पे लहराने लगी। नूर जब हद से बढ़ा तो सहरे दिल पर छा गया। जब बढ़ा उसकी तरफ तो पर्दों को चाक कर दिया। शुक्र है अल्लाह का, पूरा हुआ मकसद मेरा। मैं कहता हूं पता उसका मिले तो पाऊं सुकून। देखा जब उसको तो दिल आहोजारी करने लगा। एक घड़ी मजलिसे मोइन में आकर बैठ और देख, वो देते हैं दिल के समंदर से नायाब मोती बेबहा। गजल 65। इस गजल में समझाया गया है कि जो कुछ है अल्लाह ही अल्लाह है।
उसकी सिफतें ही उसके सबूत हैं। अपनी खुदी को खोकर ही उसे पाया जा सकता है। रब का आशिक इश्क की खातिर कोई भी मुसीबत झेलने से घबराता नहीं। वह पल पल उसकी रहमत का शुक्रगुजार होता है। खुदा की सिफत को खुदा से जुदा नहीं देखा। जो देखा सिवाय खुदा के कुछ न देखा। ना कहे कि जलवाए खुदा फानी आंख क्या देखे। यही है खूब कि खुद का पता नहीं देखा। आंख तेरी हो गर धुंधले आईने की तरह। ना खा गम कि उसका नूर नहीं देखा। न पूछ मुझसे कि उस चांद को कहाँ देखा। गया हूं जिस जगह सिवा उसके नहीं देखा। बला जो चाहे जां पे मेरी भेज दे अल्लाह। कि मैंने तेरे दीदार में बला को बला नहीं देखा। किसी तरह तू मुझे याद कर, मैं राजी हूं। मिला तुझसे सिवाय रहमत के कुछ और नहीं देखा। किसी भी तरफ मुझे ले चल, है हजार शुक्र तेरा कि खुद को तुझसे दम भर भी जुदा नहीं देखा। मोइन की जां के लिए बुलंदी है औ अदना यानी खुदा की और नजदीकी। मोइन की जां के लिए बुलंदी है औ अदना। सिवाय मुस्तफा के उसका कोई फर्मा बरदार नहीं देखा। गजल 66। इश्क में डूबे हुए आशिक को ना तो इस जहान की चाहत है और ना ही गैरों का फिक्र। उसे ना जन्नत की हूरों और फरिश्तों की ख्वाहिश होती है और ना ही दोजक का खौफ रहता है। दिल सिर्फ माशूक के लिए पुकार करता है। जिस तरह परकार मरकज या नुक्ते के चारों ओर घूमती है, इसी तरह आशिक का मरकज उसका माशूक होता है। जब उससे मैं पैवस्ता हूं, गैरों से हूं हर दम जुदा। अक्लो फहम को बांध कर एक कर दिया। दोजक का क्या डर मुझे, क्या खौफ बरज़क का। उम्मीद और खौफ सिर्फ उसी का है, गैरों का मुझे फिक्र क्या। मालिके दोजक से कहे, मुझसे ना रखे कोई उम्मीद। जलता हूं उसके इश्क में, सर से पांव तक हर लम्हा। ए जन्नत के हूर और फरिश्तों, पर्दे में ये क्या शोर है। मैंने तो अजल के रोज से ही हुस्न उसका है देखा। फरिश्तों की ना हूरों की, ना ख्वाहिश अर्श की मुझे। ये सब ना चाहूं कि इश्क में हूं मैं मुब्तिला। जमीन पर शहबाज हूं इश्क का, दाना चुगने वाला मुर्ग नहीं। शिकार इश्क का करने बादशाह के हाथ से उड़ा हूं। मैं बुलबुल गुल तलब हूं इस गुलिस्तां में, मगर उस गुल के लिए दिल फिर भी करता है आहों बका। उस हसीन चेहरे वाली लैला ने हंसकर कहा, ए मजनू मेरे, मैं तन्हाई में बैठ गई हूं। यकीन ना कर पाएं ये जमीन ये आसमां, कि ऐसी बुलंदी को मैं दिल में समोए हुए हूं यहां। कभी दरमियां मरकज के हूं, कभी नुक्ता हूं मैं बेनिशां। चारों ओर तेरे घूमूं मैं परकार की तरह। ऐसी पिलाई जामे मैं कि मैं खाना खाली कर दिया, पर खौफ से गैरों के मैं होठों पे मिट्टी मल गया। बांसुरी यह कह रही है, ए मोइन उठ और जरा नजदीक आ। मुंह सूंग मेरा, तू देख मैं दरअसल पिए हूं क्या। गजल 67। इस गजल में ख्वाजा साहिब कह रहे हैं कि जब एक बार खुदा का जलवा जाहिर हो जाता है तो आशिकों को जन्नत के फरिश्तों की चाहत नहीं रहती। खुदा का दीदार ही उनकी खुराक होती है। खुदा की रहमत ही उन्हें पालती है। उन्हें जुदाई का दर्द नहीं रहता। खुदा के दीदार में
शक सबूत, कुफ्र ईमान, गुरूर गुमराही, धमकी खौफ, बुराई अच्छाई, इश्को अक्ल, दोस्ती दुश्मनी, सभी तरह की कसरत, सारे फर्क खत्म हो जाते हैं। खुदा की आरजू में हूं, हूरो गिलमा से फारिग हूं, दो आलम की हर एक नेमत से फारिग हूं। मिली है खुराक मुझे खुदा के ही दस्तरखान से, ऐसी है खुराक कि आबो नान से फारिग हूं। दयाए रहमत पालती है जां के बालक को, इसीलिए शीरो शहद हिंडोले माँ के दूध से फारिग हूं। फूल की तरह मैंने खाए हैं दिल पर दाग, तभी तो चमने वस्ल में हिज्र के दागे दिल से फारिग हूं। उसके लबों से पाई मैंने लाफानी जिंदगी, कि खिज्र और चश्माए हैवा से फारिग हूं। ए वाइज, आशिकों को जन्नत का लालच ना दे तू, कि उसकी दीद में जन्नतों बहिश्त से फारिग हूं। इश्क पे फिदा बुलबुल हूं, मगर कैदे हस्ती से आजाद हूं। निकलकर तन के फंदे से जां की कशमकश से फारिग हूं। मैं कुन फैकून की तंग राह से आ चुका बाहर, पहुंचकर फिजाए लामका में आलमे इमका से फारिग हूं। नजर आरिफों की टिक जाती है जाहिर और मशहूर पर, कि मैं नूरे इरफान की जाहिर नुमाई से फारिग हूं। मैंने ऐनुल यकीन और हक्कुल यकीन को देखा है, इसीलिए दलीलों, शक और सबूतों से फारिग हूं। नहीं है आलमे लाहूत में किसी गैर पर भरोसा सिवाय अल्लाह ताला के, कि खुद को देखने और नाम के ऐलान से फारिग हूं। उसे देखा है या तो पर्दों में, या वो है रूबरू मेरे, कि अब इश्को अक्ल, कुफ्र और ईमान से फारिग हूं। पीठ पर अपनी बोझ अमानत का उठाए हुए हूं मैं, कि इंसान के जुल्म, गुरूर, गुमराही से फारिग हूं। वक्ते जहां के सब बादशाह मेरे हुक्म में हैं, कि हर धमकी और दरबान के खौफ से फारिग हूं। नहीं पर्दा कोई अब आशिक और माशूक के दरमियां, कि विसाले यार होकर हर एक दुश्मन से फारिग हूं। बुरा कहती है दुनिया मोइन को, तो कहने दो उसे, कि बुराई और अच्छाई की हर चुभन से फारिग हूं। गजल 68। आशिक कहता है, मैं इश्क के समंदर का मगरमच्छ हूं, जिस्म की कैद में कैसे रहूं। ऐसा कि तू मुझे विसाल की शराब पिलाकर हिज्र के दुखों से बचा ले। मेरी आंखें और सब्र नहीं कर सकती, इसलिए जल्दी दीदार का सुरमा डाल। ख्वाजा साहिब कहते हैं कि अगर इंसान अपने फानी जिस्म से ऊपर उठ जाए, हवस से अपना हाथ खींच ले, तो रूहानी बुलंदी पर पहुंच सकता है। उसे ईसा जैसी अवस्था हासिल हो सकती है। इस अवस्था में पहुंचकर अक्ल चतुराई का कोई काम नहीं रहता। इंसान केवल खुदा के फरमान में रहता है। वह तो दुनिया में रहते हुए जुदाई के गम में डूबा रहता है। मगर मच हूं बहेरे इश्क का, दम कब तक मैं खींचे रखूं। तोड़कर ये तन की कश्ती, दोनों आलम को समेटे हुए हूं। साकिया सागरे जां को जरा मैं वस्ल की चखा, हर घड़ी खूने दिल कब तक मैं पीता रहूं। खाक हुई मेरी आंखें, सबाला गर्द अपनी राह की, कि इन आंखों में सुरमा इस गर्द का भरूं। उसके हुस्ने नाज के आगे सजदा करे कुदसी भी, गर नकाब आबो गिल का इंसान के रुख से खींच लूं। तन के महल में तख्ते दिल पर बना लूं अपना मुकाम, शामियाना अर्श तक ताने हुए आसमां पे हूं। हाथ लालच का गर दो जहां से मैं खींच लूं, तो सातवें आसमां की बुलंदी पे
कदम अपना रखूं। फना की कैंची से अगर मैं जिस्म की गुदड़ी काट दूं तो ईसा की सुई में डोरा भी डाल सकता हूं। इस खुशी में झूमता हुआ जा रहा हूं आसमां की तरफ कि गमज़दों के कंधों से नीली चादर खींच लूं। अक्ल ने पूछा, कहां तक इश्क में पहुंचा है तू? बोला कि अल्लाह जाने, मैं तो उसके फरमान में रहता हूं। साकी आ अपने चाहने वालों को दे खुशी का जाम तू। दरमिया हूं पीने वालों के, मगर गम की तलछट पीता हूं। इश्क की लहरें मोइन में दम बदम हैं उठ रही कि फानी दुनिया में उसके राज बयां करूं। गजल 69। इस गजल में कहा गया है कि आशिक का मकसद एक ही होता है और वह है यार के हुस्न का दीदार। उसे दिल के आईने में, शराब के प्याले में, हर जगह यार का अक्स ही नजर आता है। कयामत तक का सब्र ना रखते हुए आशिक महबूब से विसाल की ही तलब रखता है। ए यार, दीदारे हुस्न का तलबगार हूं मैं। मकसद मेरा है तू, तुझे ही देखता हूं मैं। आंखें मेरी हैं तेरे ही दीदार के लिए, गर रुख न दिखाए तू, दर तेरा देखता हूं मैं। मेरे साकी के जमाल का ही अक्स नजर आता है, जाम और शराब के आईने में जब देखता हूं मैं। चश्मे दिल से तुझे देखा है कुछ इस तरह कि जाहिरी आंख से न तुझे पहचानता हूं मैं। हजारों दर खुले हैं दिल में दीदारे यार के लिए, जिस दर से चाहता हूं तुझे देखता हूं मैं। देखूं जो तुझको राह में, मर जाऊं वहीं, मौत से तो खूब है कि तुझे देखता रहूं मैं। तेरा विसाल चाहता है आज ही मोइन, कयामत तक इंतजार का सब्र नहीं रखता मैं। गजल 70। आशिक कहता है कि ए मौला, जब मेरे जिस्म का रोम रोम तेरे दीदार के लिए बेकरार हुआ, तब कहीं तेरे जलवों की मस्ती का एहसास हुआ। फिर मैं तेरे नूर में मिलकर नूर हो गया। जब इश्क में दिल पाक हुआ, तब रब्बी राज मुझ पर जाहिर हुए। दुनिया कहती है हालांकि इश्क की राह बड़ी मुश्किल है, लेकिन यह राह खुदा की रहमत से भरी है। ऐ मेरे मौला, मैं तेरे नूर में फानी हुआ, मौला के नूर से मैं जाते सुबहानी हुआ। मेरे जिस्म का जर्रा जर्रा तेरे दीदार को बेकरार हुआ, तेरे जलवों से मैं मस्ते रब्बानी हुआ। जुल्मते हस्ती से जब हुआ बेनियाज, नूरे हस्ती से नूर मौला का हुआ। इश्क ने आईनाए दिल को जब गैरियत के जंग से धोया, फिर छुपे राजों से मैं वाकिफ हुआ। नफ्स की जुल्मत मिटी, जलकर मैं रोशन हुआ, कि जलकर तेरे आतिशे इश्क में मैं नूरानी हुआ। खल्क कहती है कि यह रास्ता है बहुत दुश्वार, मैं गया जिस राह पर फजले रब्बानी हुआ। पाक रूह के नूर से रोशन हुआ हरदम मोइन, कुछ खबर नहीं मुझको कैसे मैं ईसा का सानी हुआ। गजल 71। ख्वाजा साहिब कहते हैं कि जब माशूक के हुस्न का जादू आशिक पर छा जाता है तो वह पुकार उठता है कि अब तो मेरा एक कदम कई पर्दे तो क्या, 7 आसमानों हजारों मंजिलों को चीर कर तुझ तक पहुंच सकता है। आखिर में आप कहते हैं कि ए खुदा, मैंने तो तेरे दीदार की उम्मीद में ही सारी उम्र गुजार दी है। तेरे शराबे इश्क की खुमारी में मैं बेखबर और मस्त हूं। जब से हुस्न तेरा देखा उसी का है ये फुसूं। छुपा रहे तू चाहे जितने भी पर्दों में, लगाऊं एक नारा तो सारे पर्दे फाड़ दूं। पर्दा ना हो दरमियां
तो फिर रुकावट क्या। फैला दूं जो पंख अपने तो 7 आसमां पे जा पहुंचूं। 7 आसमां तो क्या, जाऊं इससे भी ऊंचे अर्श पर। 1000 मंजिलें तय करूं गर एक कदम बढ़ाऊं। 7 आसमां और 8 जन्नतें भी सस्ती हैं। वाजिब यही है कि आधे जौ में भी 2 आलम ना खरीदूं। तेरे दीद की उम्मीद पे गुजार दी है उम्र। ना देख पाऊं गर तुझे तो ये उम्र ना चाहूं। सिवा खुदा के और कोई ना मोइन की नजरों में। मेरी इस नजर को सह ना सके आसमां तू। गजल 72। इस गजल में खुदा की रहमत और बंदे की फरियाद का जिक्र है। खुदा बंदे से कहता है, तू मुझे अपनी जिंदगी का मकसद और मकसूद बना ले। तू मेरी ओर एक कदम तो बढ़ा, मैं तेरी तरफ 100 कदम बढ़ाऊंगा। अगर तेरा दिल पाक है, उसमें गैरत का जंग नहीं है, तो तू अपने दिल में मेरा जलवा देख सकता है। फिर बंदा खुदा से कहता है, बेशक तू वहदत का सागर है और मैं दुनिया की छोटी सी शबनम हूं, लेकिन जब से इस फानी हस्ती से जुदा हुआ हूं, वहदत में पहुंच गया हूं, जहां ना कोई अपना है ना पराया है। तू मेरा खास बन जा कि मैं खास तेरा हूं। 2 जहां में मैं ही तेरा मकसद, मैं ही तेरा मकसूद हूं। गर एक कदम मोहब्बत का जो बढ़ाए तू मेरी तरफ, मैं 100 कदम बढ़ाकर तेरी तरफ आऊं। मैं छुपा खजाना हूं, तू कुंजी है इसकी। मैं तुझ पर तेरे लिए ही इस खजाने का दर खोल दूं। मैंने अपनी सिफ्तों से तुझे जलवा दिखाया, ताकि तेरी आईनाए जात में मैं खुद को तुझे दिखाऊं। तू आईना साफ है तो मैं हूं आफताब की तरह। तू आईना तो देख कि मैं तपिश में छिपा हूं। गर तू जंगे सिया को आईनाए दिल से करे साफ, रूह नारा लगा उठे कि मैं नूरे खुदा हूं। उस वक्त जब तू आईने से गर्द उड़ाए, सिवाय नूर के मेरे आईनाए दिल में कुछ न चमके। गर तू समंदर लाफानी है तो मैं हूं शबनम इस दुनिया की। तेरे साथ हूं ऐसे कि जैसे सब में समाया हूं। वहदत की दुनिया में ना कोई मेरा यार ना गैर, हस्ती के लबादे को जब से अलग किए हुए हूं। दुनिया की 6 दिशाओं में मोइन घूम रहा है। जब अपनी जगह पर नहीं तो क्या बोलूं कि मैं कहां हूं। गजल 73। आशिक की रूह कहती है कि मैं तो इश्क के बाग की बुलबुल हूं। मैं उसी बाग की तलाश में हूं और वहीं जाना चाहती हूं, लेकिन इस जिस्म की कैद में हूं। एक बार ये बेड़ियां कट जाएं, फिर चाहे सैकड़ों रुकावटों से गुजरना पड़े, फिर भी मैं अपने बादशाह के सामने पेश होना चाहती हूं। गजल के आखिर में खुदा कहता है कि अपने आशिकों का हाल पूछने मैं खुद रात को जाता हूं। मैं खुद आशिकों को इश्क की मैं देकर अपनी ओर खींचता हूं। अगर वे नहीं आते तो मैं उन्हें खुद तलाश करने जाता हूं। इश्के बुलबुल हूं, मैं गुलिस्तां की तरफ जाता हूं। पाई थी जिस गुल की खुशबू, उसकी जुस्तजू में जाता हूं। बेमतलब पानी की तरह बागे जां में बहता हूं। हाथ में है जामे मैं, मस्त और गलता हुआ जाता हूं। बुलबुले बेखुद हूं, उस गुल के लिए फरियाद में मशगूल। नहीं नहीं, मैं वो खुद हूं कि सुलेमान की तरफ जाता हूं। जंग का जाबाज मैं था जिस्म की कैद में। पांव की बेड़ी कटी, अब मैदान की तरफ जाता हूं। सैकड़ों बंधन काटकर दुश्मन से बचता हुआ, लश्करे शाही से मिलकर पेश बादशाह के होता हूं। राहे दिलबर में मैंने देख ली है बर्बादी इश्क की।
इसीलिए तो सर पर चादर रखे तन्हा जाता हूं। उससे पूछा कि क्या आधी रात को ही सुबह हो गई? बोले पूछने हाल बीमार का, मैं रात को जाता हूं। आशिकों को मैं पिलाकर खींचता हूं अपनी ओर, वो नहीं आते तो मैं परेशान होकर खुद जाता हूं। काश मोइन जिस्मो जां की कैद से आजाद हो जाए, बोझ हल्का हो मेरा और मेरा रास्ता आसान हो जाए। गजल 74। इस गजल में आशिक को हिदायत दी गई है कि यार का दीदार कैसे हो सकता है। इश्क का दलाल कहता है दीदार की कीमत है, और वो है आशिक की जान। ये फानी आंखें उसे देख नहीं सकती, इसलिए दिल के आईने में उसका दीदार करना होगा। आशिक और दिलदार के बीच सैकड़ों पर्दे पड़े हैं, इसलिए आशिक को बेदार होकर यार का दीदार करना चाहिए। गजल के आखिर में मोइन सब कुछ खुदा को सुपुर्द करते हुए सिर्फ खुदा के रहमो करम के लिए फरियाद करता है। उठ रहा है पर्दा यार का रुखसार देख, नूर की किरणें जाहिर होने वाली हैं देख। आंख शायद ना खोले तू हूरों और महल की ओर, मगर चश्मे दिल से उसका दीदार देख। कहता है दलाले इश्क कि उसके दीदार का मोल है जां, बिक जा गर जां पास है तेरे कि इश्क का बाजार देख। गर बेवसीला आंखें तेरी देख न पाए हुस्न का जलवा, तो दिल के आईने में उसके हुस्न के निशान देख। उस चमन से कोई चुन न सका एक फूल भी कांटे के जख्म बिना, फूल की गर है तमन्ना तो कांटे के जख्म का दर्द न देख। ख्वाब गाह में बादशाह की तैनात रहते हैं पहरेदार, शुक्राने के लिए तू बेदार आंख से देख। सैकड़ों पर्दे पड़े हैं सामने दिलदार के, हर पर्दे के लिए चश्मे नजारा चाहिए। पर्दों को उठाने के लिए बेदार आंखों से देख। वो नाथी मंसूर की आवाज तख्ताए दार पर, खाक के उस जिस्म में अल्लाह की आवाज देख। हश्र में जाहिद तमन्ना रखता है क्या दीद की, खोले अगर आंखों से पट्टी आज ही दीदार देख। कारोबार अपना सब मोइन कर चुका तेरे सुपुर्द, एक नजर मेहरो करम की उस पर ए दिलदार देख। गजल 75। इस गजल में ख्वाजा साहिब कहते हैं कि आशिक अपने माशूक की रजा में कैसे राजी रहता है। वो हर शौक, हर तमन्ना, हर तरह की तफसील, जन्नत और बहिश्त के वादे, सभी हादसों से ऊपर उठ जाता है। अपनी मंजिल मकसूद पर पहुंचकर ये सब उसके लिए बेमायने हो जाते हैं। मैं तेरे वस्ल के लिए दिलो जान से गुजर गया, गर तू ना चाहे वस्ल तो मैं इससे भी गुजर गया। तेरी रजा में फना के समंदर में गर्क हूं कुछ इस तरह कि जहां के हर शौक हर आरजू से गुजर गया। पीछे तेरे नामो निशां के दौड़ा सारी उम्र कि अब नामो निशां की सारी ख्वाहिशों से गुजर गया। जाम ऐसा दिया कि दिलो जां एक हुए, जाम जब दूसरा दिया मैं जां से भी गुजर गया। पहुंचा अचानक उस जगह जिसे ढूंढता था मैं, जब वो मिला तो नामो निशां से गुजर गया। रुखे मंसूर का हुआ कुछ इस तरह से दीदार, हर तफसील और नुत्को बयां से गुजर गया। कोई फर्क नहीं आशिको माशूक में, कहना तो इतना है कि इधर से और उधर से भी गुजर गया। ये अजब है कि खुद ही नुक्ता हूं खुद ही दायरा, मगर जमाने की गर्दिश के दायरे से गुजर गया। पहुंचकर बारगाहे कुदस में जो है मेरी मंजिले मकसूद,
मैं दोनों जहां के हादसों से गुजर गया। देखा मोइन ने आज खुली आंखों से तेरा हुस्न, कि जन्नत और बहिश्त के वादों से भी गुजर गया। गजल 76। इस गजल में जिक्र किया गया है कि यार का दीदार रूह की आंख से होता है, इसलिए आशिक चाहता है कि उसका रोम रोम आंख बन जाए। आशिक में इतना सब्र नहीं कि यार के दीदार के लिए कयामत का इंतजार करे। फिर एक ऐसा दौर आता है जब आशिक की दौड़ खत्म हो जाती है और फिर माशूक आशिक पर नजर रखता है। आंखें हैं गैर तो पर्दा निहा में उसे कैसे देखूं, खूब यह है कि उसे दीदाए जां से देखूं, जबकि बेदीदा नजर से वो मुझे देखे है। मुझको लाजिम है उसे चश्मे निहा से देखूं। बेनिशानी है मंजिले इश्क का निशां, बेनिशां होके निशां चश्मे आयां से देखूं। वक्त वो खत्म हुआ जब दीद का मुश्ताक था मैं, अब वक्त यह है कि उसको खुद पर निगरां देखूं। आज ही हसीन रुख से नकाब हटा दे तू, सब्र बाकी नहीं कि कल उसे जन्नत में देखूं। चाहता हूं कि सर से पैर तक जां ही जां बन जाऊं, ताकि उसके जाहिर बातिन को दीदाए जां से देखूं। हुस्न उसका झलकता है तेरी हस्ती में मोइन, पर्दा गर ये उठे उसे चश्मे आयां से देखूं। गजल 77। ख्वाजा साहिब कहते हैं कि इश्क की राह में जब आशिक अपने को फना करता है तभी यार की ओर कदम उठाता है। जब मन से गैरत के पर्दे उठ जाते हैं और अक्ल चतुराई कोई काम नहीं आती, तब रूह पाक होकर चमकती है। जब राहे इश्क में खुद को किया फना मैंने, कि एक कदम में दो जहां को तय किया मैंने। कदम उठाया मैंने इस सराय फानी से, इरादा जब किया उसकी खुदाई की तरफ मैंने। नफ्स से जल गए 7 आसमां के पर्दे, आबे तरीकत से जब नहा लिया मैंने। अक्ल ने दिल में जो बात डाली थी, शराबे इश्क से सब कह कर दिया मैंने। राज़े इश्क की फिर बांसुरी बजी इस दिल में, दिलो जां से नाता तेरी बांसुरी से जोड़ा मैंने। मसीहा की तरह वो पाक रूह चमके मोइन में, देख कि हजारों मुर्दा दिलों को जिंदा कर दिया मैंने। गजल 78। ख्वाजा साहिब फरमाते हैं कि बेखुदी की हालत में आशिक माशूक का रूप हो जाता है। साकी के हाथों इश्क की शराब पीकर आशिक चाहता है कि वह भी मंसूर की तरह अनल हक का नारा लगाकर छुपे हुए सारे राज जाहिर कर दे। गजल के आखिर में आप फरमाते हैं, हालांकि खुदा का नूर जर्रे जर्रे में झलक रहा है, पर हर किसी में ताकत नहीं कि उस नूर को देख सके। कभी मस्ती में अपनी हस्ती से दूर चला जाता हूं, उस वक्त खुद ही मैं जलवा, खुद ही जलवा नुमा होता हूं। साकी जामो शराब जब मौजूद होते हैं, शराबे नूर की मस्ती में मैं मखमूर होता हूं। मये वैदत का एक प्याला तो इनायत कर मेरे साकी, कि मैं भी इस जहां में सूरते मंसूर हो जाऊं। अजल से पी वो मैं, राज अनल हक का था छिपा जिसमें, जुबां से जब निकलता है तो मैं बेबस हो जाता हूं। हकीकत के आफताब का नूर झलक रहा है जर्रों में, कि नूर का अक्स बनकर जर्रे की तरह मैं रहता हूं। झेल नहीं सकती नूर मेरी चमकादड़ जैसी नजर, इस वजह मैं अपनी जात में ही छुपा रहता हूं। मोइन आया है शहरे इश्क से, कुछ अजब नहीं कि मैं मशहूर हो जाऊं। गजल 89।
इस गजल में इश्क की खुमारी बयान की गई है। आशिक कहता है, तू हर दम मेरे साथ है, फिर भी तेरी तलाश में भटक रहा हूं। तू मेरी जान की रग से भी करीब है, फिर भी मुझे दूर मालूम होता है। मूसा की तरह मेरा दिल भी कहता है कि तू जलवा दिखा, बका का जाम पिला। जब मैं अपने दिल के आईने में देखता हूं तो मुझे लगता है कि मैं ही जलवा हूं, मैं ही जलवा नुमा हूं। इसीलिए इश्क की खुमारी में मंसूर ने अनल हक का दावा किया था और नारे लगाए थे। खुदा के दीदार के जाम से मखमूर हूं मैं, जन्नत की हूरों के खुमार से बहुत दूर हूं मैं। जो मस्त नारा लगाए वो नशा शराब का है, ना कि उसका। अंगूर की मय से नहीं, मस्त मये नूर से हूं मैं। मेरे जले दिल की जो आहें फलक पे जाती हैं, जले उनसे परोबाल फरिश्तों के तो बेबस हूं मैं। हरदम मेरे साथ है वो, पर भटकता हूं उसकी तलाश में। हैरत है, वस्ल भी है, फिर भी उससे दूर हूं मैं। 100 बार वो जां की रग के करीब मालूम हुआ, मगर अफसोस कि उससे 100 गुना दूर हूं मैं। इंसान की शक्ल में कैद हूं, मगर पाक रूह हूं आफताब, मगर एक मुट्ठी खाक में छुपा हूं मैं। बदन के साए में सिफत का जर्रा हूं, लेकिन गुम हूं आफताब की फलकें जां में मशहूर हूं मैं। हटा के पर्दा यह कह सकता हूं कि देख कौन हूं मैं, मगर खौफ है कि जल न जाएं दो जहां कि नूर हूं मैं। मेरा तख्ते हुकूमत बिछा है आसमां पे, ताकि सुल्ताने अजल मेरे फरमान पर कुछ लिख दे। मेरे तूरे बदन पर दिल का मूसा कह रहा है, खुदा तू जलवा दिखा, बका का जाम दे, किसी शौक में बेखुद हूं मैं। शराबे वहदत का एक ऐसा जाम दिया मुझे, मेरे दिल के मूसा को सुध ना रही, होश से दूर हूं मैं। कर चुका हूं अनल हक का दावा इस दुनिया में, कि इश्क ने फना की सूली पर मंसूर को मैं है पिलाई। तेरे नूर की तख्ती का एक लफ्ज भी जो बयां करूं, फिर मालूम होगा कि लोहे महफूज पर लिखा हूं मैं। डालता हूं निगाह जब भी आईनाए दिल पर, फिर मालूम होता है कि नाजिरो मंजूर हूं मैं। गम का यह बोझ सब्र के मुताबिक है मोइन, जाहिर है कि बर्दाश्त की ताकत रहेगी कब तक मुझमें। गजल 80। इस गजल में ख्वाजा साहिब ने अपने रूहानी तजर्बे को बयान किया है कि वो भी पैगंबर साहिब की तरह बुराक पर चढ़कर मंजिल दर मंजिल अंदर के मकामों की सैर करते हैं। अहमद की तरह वस्ल के लिए मेराज की रात को मस्जिद अल हराम से मस्जिद अक्सा तक जाऊं मैं। जमी से सिदरा तक, सिदरा से आगे अर्श तक, बिजली की तरह बुराक पर जाऊं मैं। आसमानों से गुजर कर इस कायनात और इससे परे जाऊं मैं, फिर दना से आगे तदल्ला की तरफ जाऊं मैं। काब कौसैन और औ अदना भी है एक पर्दा, इन पर्दों के बगैर उस बारगाहे हुस्न में जाऊं मैं। यह नहीं मालूम कि इस गहरे समंदर में जा रहा हूं या खड़ा हूं या यहां बैठा हूं मैं। गजल 81। इस गजल में ख्वाजा साहिब फरमाते हैं कि खुदा की तारीफ लाबयान है, उसकी रहमत से ही रूह अर्श की बुलंदी तक पहुंच जाती है। खुदा की तारीफ हुमा पंछी की तरह है जो इंसान को शहंशाह बना देती है। हालांकि इंसान मानता है कि खुदा जहान में भी मौजूद है और उसके अंदर भी, फिर उसे कैसे ढूंढा जाए। ये जान खुदा की मौजूदगी की वजह से जिंदा है। ख्वाजा साहिब कहते हैं कि खुदा को अपनी जान में ढूंढने के लिए
मैं अपनी जान भी निसार करने को तैयार हूं। तारीफ खुदा की ऐसी कि मोती से पुरजान नजर आए, वो मीठी ऐसी कि जुबाने जान मिठास से भर जाए। तारीफ उसकी बयां करूं दिलो जान से हरदम, 100 शुक्र गर दिलो जान से वो बयां हो जाए। तारीफ उसकी ऐसी जो पिरोदे इनाम की मालाएं, समंदर के उस मोती की तरह जो जां की खान से निकल आए। तारीफ उसकी ऐसी जो पाक मकां के गुलिस्तां में ले जाए, जान की छत से अर्श की छत तक ले जाए। तारीफ उसकी ऐसी जैसे इज्जत का साया हुमा का वो कर दे, जां के आशियाने से बारगाहे अल्लाह की बुलंदी तक ले जाए। अल्लाह की उल्फत पर हो जा तू कुर्बान ए दिल, शायद तेरी तारीफ को मकबूल वो फरमाए। जहां में आफताब सा रोशन है उसका नूर, असर उसकी हुकूमत का हर जां पे नजर आए। है वो मेरी जां जहां भी वो, फिर भी ढूंढूं मैं उसे किस तरह, दुनिया में ना मिले वो मगर जां में मिल जाए। दुनिया की निशानी है इंसान, इंसान की निशानी रब है। जिस्म की निशानी दिल है, दिल की निशानी है जां। जिस्म जिंदा है जां से और जां जिंदा है रब से। जिस्म पहचाने जां को और इस जां में नजर वो आए। इस शोरा बदन में सैकड़ों गुल खिल जाएं, जब खुदाए रहमत आसमां से उतर आए। गर मोइन वस्ल चाहे जां कर दे निसार उस पर, है फायदा आशिक का गर जां से भी गुजर जाए। गजल 83। आशिक खुदा से कहता है कि मैं तेरे हुस्न का आईना हूं, इसलिए मुझे अपने हुस्न में तेरा ही जलवा दिखाई देता है। और अगर तू मेरी आंख से अपना हुस्न देख ले तो उस पर कायल हो जाए। आशिक हमेशा ऐसी मैं की ख्वाहिश करता है जो उसे हर चीज से जुदा करके माशूक से विसाल करा दे। इश्क की मैं वह हुमा है जो चींटियों की तरह रूहों को भी अपनी ताकत से उड़ाकर रब के महल में पहुंचा देती है। गजल के आखिर में ख्वाजा साहिब कहते हैं कि इस चमन में अपनी मीठी जुबान और खुदा की याद में लिखे मिठास भरे शेर ही छोड़कर जा रहा हूं। गर आशिकों की आंख से हुस्न अपना वो देख ले, तो होकर परेशान मेरी तरह फिरता रहे। हुमा उड़े लेकर चींटियां उसके महल के पास, कि उड़ नहीं पाता मैं इस दुनिया में पर रखते हुए। हूं मैं आईना उसके जमाले हुस्न का, आता नहीं नजर खुद में सिवाय उसके हुस्न के। आईना मगरूर अपने हुस्न पर हरगिज नहीं, हुस्न में अपने देखता है वो 100 जलवे तेरे। ऐ साकी इस वक्त तू जामे मय के मस्तों को एक जाम दे दे, मैं तो अपने कैफे गम में हूं अभी साकी मेरे। चाहता हूं ऐसी मैं जो कर दे हर शय से जुदा, ताकि मंसूर जैसा वस्ल मिल जाए मुझे। इस मैं के एक कतरे से कोहे तूर 100 टुकड़े हुआ, फिर होश में अपने कैसे ये दीवाना आशिक रहे। छोड़कर जाता हूं इस चमन से बुलबुलों के लिए, अपनी यह मीठी जुबां और शक्कर पारे शेरों के। गुल जो सुबह के वक्त मेरे दिल के गुलिस्तां में खिला था, मोइन था बुलबुल तबीयत का गुल के जैसा कर दिया। गजल 84। जिस दिल में खुदा से विसाल का इरादा होता है, उसके लिए आसमान की बुलंदी को छूना कोई बड़ी बात नहीं। इश्क का मिकनातीस रूह को खुद ब खुद अपनी ओर खींच लेता है, लेकिन जिस तरह चांद और सूरज के बीच में धरती के आ जाने से चांद को ग्रहण लग जाता है, उसी तरह जिस्म भी रूह और रब के बीच आकर
उस नूर को ढक देता है। ख्वाजा साहिब कहते हैं कि इस हालत में दिल की जलन अगर कुछ बयान भी करना चाहे तो सिवाय धुएं के कुछ नहीं निकलता। दिल मेरा जब अल्लाह की बारगाह का इरादा करता है, अर्श की बुलंदी मेरी अदना तरीन मंजिल होती है। उसके इश्क का जज्बा खुद ही खींच लेता है, वो ही दस्ते मोहब्बत मेरे दिल पर रखता है। पूछा मैंने, तेरा वस्ल किसको होता है? कहा, जुदा हुआ हो जो खुद से उसको होता है। मैं चांद हूं, कभी हो जाता हूं स्या जामा, चेहरा तो आफताब का भी ढलता है। ग्रहण है मुझ पे तो यह कसूर आफताब का नहीं है कि ये जिसमें खाकी मेरा दरमियां होता है। दो आलम से जौ भर भी ना हो हासिल तो क्या, दिल में मेरे बीज मोहब्बत का ही काफी है। मोइन दिल की जलन गर चाहे कुछ लिखना, कलम से मेरी दिल की आग का धुआं ही निकलता है। गजल 85। खुदा का नूर देखने के लिए, उसके बोल सुनने के लिए अंदर की आंख, अंदर के कान की जरूरत है। उससे विसाल हासिल करने के लिए फानी जिस्म के पिंजरे से आजाद होने की जरूरत है। इश्क में डूबा आशिक दोस्त की तरफ से आए हुए हर दर्द को झेलता है। ख्वाजा साहिब कहते हैं कि इसके दर्द, इसके गम की दवा इश्क के हकीम के पास है। इसलिए आशिक उम्मीद करता है कि हकीम आकर हाल जरूर पूछेगा। देखने को हुस्न उसका आंख दूजी चाहिए, सुनने को बोल उसके कान दूजा चाहिए। वस्ल की आरजू है गर रगो जां को तेरी, तो जिस्म के खिरके को फाड़ देना चाहिए। मुर्गे जां को जब सदा आई कि आ तू लौट आ, तो उसे पिंजरे को तोड़ परवाज करना चाहिए। बिस्मिल की गर्दन पर जो तेग चाहे तू फेरना, तो मुर्गे बिस्मिल की तरह खून में तड़पना चाहिए। इस उम्मीद पर कि दोस्त का दामन मेरे हाथ थाम ले, लाश अपनी कब्र में छुपानी चाहिए। गुलिस्ताने हुस्न में तेरे खिलते हैं हर वक्त फूल नए, या खुदा मेरे लिए एक फूल तुझे भी गुलजार से चुनना चाहिए। हर हाल में गम में तेरे डूबा रहता है मोइन, हाल पूछने ए हकीमे इश्क तुझे आना चाहिए। गजल 86। खुद को माशूक के हुस्न का परवाना बताते हुए बेखुद आशिक कबूल करता है कि माशूक के इश्क का ऐसा असर हुआ कि दिल उसके सिवाय किसी और को पहचानता ही नहीं। खुदा के फजल और वफा का जिक्र करते हुए ख्वाजा साहिब कहते हैं कि जब साकी ने मुझे वहदत की मैं पिलाई तो मौत का दाग मिट गया। दिल में जब उसका जलवा जाहिर हुआ तो रोम रोम में उसकी खुशबू का एहसास हो गया। तेरे इश्क ने मेरे दिलो जां को कर डाला मुझसे जुदा, दिल नहीं पहचानता किसी और को तेरे सिवा। तेरे हुस्न की किरणों का परवाना हूं, मंडराता हूं तुझ पे, शोला हुआ ऐसा जाहिर कि दीवाना बेखुद हो गया। आशिक बनकर रहता हूं तेरे घर में रात से सुबह तक, दिन होते ही तू चेहरे को मुझसे क्यों लेता है छुपा। कुर्ब उससे जितना हुआ फजल इस कदर उसका हुआ कि मेरी जफा को देखकर उसने वफा और किया। साकी के हाथों मैंने जब एक जाम बका का पिया, था मौत का जो जंग मैं वैदत से वो धुल गया। मंसूर की तरह गर हो फानी दुनिया से विदा, दिल मेरा हो जाए रोशन बन जाए वो दारे बका। देखना हो गर उसको तो मेरा चेहरा देख ले, मैं हूं उसी का आईना हरगिज नहीं वो मुझसे जुदा। दिल में मेरे अवैस करनी का जलवा जाहिर हुआ,
ले सुन, जाके रोम रोम से सूंघ ले खुशबुए खुदा। उसने कहा चेहरे से जब पर्दा उठाऊंगा मैं, फिर देखना कि सुरूर ये तेरा है या मेरे हुस्न का। मैंने कहा अगर मोइन की तरह मैं भी 100 जाम पी लूं, दम खींच लूंगा, फिर पहाड़ की तरह मेरी आवाज नहीं आएगी। गजल 87। इस गजल में इंसान खुदा से अर्ज करता है, मैं तेरी नजदीकी चाहता हूं, क्योंकि मैं तेरे हुस्न का आईना हूं। तेरे विसाल के ख्याल से मुझे जो खुशी मिलती है उसका कोई मुकाबला नहीं। अपनी कोशिश से नहीं, बल्कि तेरी रहमत से ही मेरा काम बन सकता है। मैं जानता हूं कि मेरी जान बुरी तरह दुनिया के दलदल में फंसी हुई है। मेरी अक्ल, चतुराई और गुरूर हमारे बीच का पर्दा है, फिर भी मैं तेरी रहमत के सहारे कदम आगे बढ़ा रहा हूं। मैं तेरे पास आता हूं कि तू वसीला मेरा है। आईना हूं मैं तेरा, हुस्न तेरा ही मेरा हुस्न है। उस घड़ी जब दोस्तों से अपने मैं हूंगा जुदा, मेरे जहां के दोस्तों से होगा बेहतर तेरा कुर्ब। काम बंदों के तेरी तदबीर से बनते हैं खूब, मुश्किलें होती हैं हल अपनी तदबीर से कहां। तू कहां है ए इश्क, आकर हटा दे अपना हिजाब, राह को रोके यह अक्ल जो है दरमियां। आबो गिल का जिस्म फंसा है कीचड़ में गधे की तरह, जबकि तबेले में मेरे बंधा है बुराके इश्क। तेरे ख्याले वस्ल से जो खुशी मिलती है मुझे, हुरे जन्नत से निकाह करने में भी वो खुशी है कहां। चिरागे दिल में तू डाल दे रोगने इरफान, कर मेरी बाती से ही रोशन चिराग तेरा। खाली हाथ जा रहा है दोस्त की बारगाह में मोइन, शायद उसकी ही रहमत बन जाए वसीला मेरा। गजल 88। इस गजल में इंसान को सलाह दी गई है कि खुदा की सिफतें कायनात की हर शय में जाहिर हैं, वही इस जाम में छुपा है। इसलिए उसके इश्क की बातें सुन, उसका जमाल देख। जब इंसान खामोशी इख्तियार करके रूह के कानों को खोलेगा तो खुदा से उसकी गुफ्तगू होगी। फिर इंसान तो उसकी तलब से फारिग हो जाएगा, पर खुदा इंसान की तलाश करेगा। ए दिल चश्मे हकीकत से तू जमाले यार देख, हर शय में जाहिर उसकी सिफत का इजहार देख। तूने ए दिल देखा उसको रोजे अव्वल, तू गलती ना कर। हुस्न में अल्लाह के हर शय है, तू जलवा देख। होशियार ओ देखने वाले, मैं साकी के दीदार का दीवाना हूं। जाम, बादा या खुम से ना पाई है ये मस्ती देख। जाहिरो बातिन के कानों से सुन इश्क की बातें, जाहिरो बातिन की आंख से जमाले यार देख। बंद कर लबों को तू, कान रूह के खोल ले, फिर पर्दाए दिल में होती है क्या गुफ्तगू देख। शाबाश है गर तू इश्क का दावा करता है, अब फारिक है तू तलब और जुस्तजू से, वो तेरी तलाश में है देख। ए मोइन, इस जां के अंदर कोई है छिपा, जैसे जिस्म के अंदर जां छुपी है देख।